हेलो तो सब गाइस कैसे हो। आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो एक और नई वीडियो के साथ मुलाकात होती है आपके साथ अभी। तो आशा करता हूँ आप लोग सभी अच्छे होंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना, करने हो तो वीडियो को शेयर कर देना। तो आज हमने तो एक ये अशोक डी लीलैंड का कैंटर बनाया है, जो कि अभी देख सकते हैं ये बन के तैयार हो चुका है। तो ऐसा कुछ दिखता ही है, देख सकते हो। हाँ जी, तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो पे कमेंट करते रहना और लाइक करते रहना हमारी वीडियो, और वीडियो शेयर करते रहना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो कैसा